मुस्कुराएं आप कैमरे पे हैं। फॉल इन लाइन, जैसे सब चमक रहे हैं बिल्कुल। ये भाई मॉर्निंग, और ये हमारे जग्गू दादा। टाइम है 5 AM। हम लोग लच्छी वाला टूल पहुंचने वाले हैं। सब लोग मिले एंड पहुंचेंगे। आज हमें अच्छा हुआ टारगेट है 6 to be there। हो रहा है तो लीड कर रहा था, क्या हो गया? अच्छा टाइट हो गया। हाँ धीरे धीरे चलो, धीरे धीरे चलो। अच्छा अच्छा अच्छा। सामने खूबसूरत नरेंद्र नगर। ये गाड़ी दिखती है। हाँ जी, वही साथ साथ चलते हैं सारे। हाँ तभी आगे आगे आओ आप। हाँ बड़े टाइम से राइड का। हाँ जी तुम पे ले आके टॉप अप कराते हैं। आजा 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 पीयूष भाई, लेफ्ट लेफ्ट। ब्रेक नहीं चले, चलो। चंद्र सी ललित सुमन राशि बरसे बचे मुरचंद कुमारी की, श्री गिरिधर कृष्ण मुरारी। सामने लेफ्ट पे देखो क्या व्यू है क्लाउड्स का। जैसे कह रहा है जितने थोड़ा सा बच के चलो। अच्छे को बोल देता तो 3-4 को मारेगा। चलो मौजा आ गई, मौजा मौजा। बहुत सही बहुत सही। चलो चलो सक्षम, पेडल पेडल, कीप ऑन पेडलिंग।
एप्पल बाइक ना, वो आएगी फिर जाऊँगा। हे हरि नाम। वो जो मंदिर दिख रहा है आगे, हाँ जी, वो बस वहाँ से ढलान है बस। हाँ खाना कसम। हाँ खाना कसम। हाँ। बहुत सीरियस देखा है किसी ने वीडियो? खाई कसम, खाई कसम। मथुरा में ना शर्त लगाते हैं, पता कैसे? जूता उछाल करके अच्छा, कि सीधा गिरेगा कि पड़ा गिरेगा, उस पर बैटिंग हो जाती थी। एक जगह है तोता घाटी, जहाँ से हमारा रिस्पिना से स्टार्ट और वहीं पे रुके थे। नहीं, अब नहीं आ रहा कोई। दम लगा के चलो चलो। पहुंच गए हम श्रीनगर। समय हो रहा है 4 बजे। बिग बॉस बहुत खुश है। किस मोड़ पे ले आया, चलो चलो शाबाश। सक्षम इनको धीरे चलने को बोल। जय धारी देवी। हमें किस मोड़ पे ले आया, बताए क्या होगा। पहाड़ों में भाई कोई भी एडवाइस नहीं करेगा आपको रात में ट्रैवल करना। जिंदगी सारा मोटर गाडी में भेजी जान्छ